देखिए दोस्तों, ये है एक स्पेशल हेलीकॉप्टर जिसकी खासियत ये है कि ये एक टिल्ट रोटर एयरक्राफ्ट है। आसान शब्दों में ये ऐसे टेक ऑफ लेते समय अपने प्रोपेलर्स को नीचे की तरफ कर देता है और फिर जब ये एक बार हवा में पहुंच जाता है तब इन प्रोपेलर्स की थ्रस्ट को पीछे की ओर घुमा करके फुल स्पीड में उड़ने में कैपेबल हो जाता है। इसका ये फीचर बोइंग के इस V-22 ऑस्प्रे को एक यूनिक एबिलिटी प्रोवाइड करता है जिससे कि ये मल्टीटास्किंग कर सकता है और अपने इन फीचर्स के साथ में इन्हें एयरक्राफ्ट कैरियर्स पर भी डिप्लॉय किया जा सकता है। और इसके साथ साथ बहुत सारे ऐसे यूनिक यूज केस सिनेरियोस बनते हैं जिसमें कि इस एयरक्राफ्ट का इस्तेमाल किया जा सकता है।